अस्सलामु अलैकुम। समईन किराम, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक मुसलमान के दूसरे मुसलमान के ऊपर 6 हक़ है। उनमें से एक हक़ कि जब किसी मुसलमान भाई को छींक आए तो वो अल्हम्दुलिल्लाह कहे और सुनने वाला उसके जवाब में यरहमुकल्लाह कहे, और फिर जिसको छींक आई है वो जवाब में यहदीकुमुल्लाहु व युस्लिहु बालकुम ये कलिमात अदा करे। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह हमें अमल करने की तौफीक अता फ़रमाए।